गुड मॉर्निंग फ्रेंड, सत श्रीकाल, की हाल चाल सब बढ़िया जी। और सब अच्छे होंगे। आज हम आपको लेके आए हैं सुबह सुबह एक रोड कंस्ट्रक्शन में। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, पीछे मेन रोड पे काम चल रहा है अभी। तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे चलता है रोड कंस्ट्रक्शन चलते हुए रोड में। लेट्स स्टार्ट फ्रेंड्स। रोड कंस्ट्रक्शन के लिए बस वेट करते हुए जैसे इनका सरफेस प्लेन होता है तो ये काम स्टार्ट करेंगे अपना। तो फ्रेंड्स, ये करनाल का हांसी रोड चौक है। ये रोड जाता है कैथल के लिए और हमारा ये रोड जाता है टूवर्ड सालवन के लिए। तो फ्रेंड्स, इन्होंने अभी स्टार्ट कर दिया है। अभी रोड क्लीनिंग के लिए मशीन शुरू हो रही है अभी। स्टार्ट करते हुए मंडे है तो सुबह सुबह काफ़ी रश रहता है फर्स्ट डे ऑफ वीक में। दोस्तों, अगर बात करें तो रोड बनाने वालों की बहुत हिम्मत है। बेचारे रोड में काम चल रहा है और ये लगे हुए हैं दबदब अपने काम में। अगर दोस्तों ये लेबर ना हो ना तो हमारे सारे रोड टूटे हों। हैट्स ऑफ इन लेबर के लिए जो हमारे लिए दिन रात लगे रहते हैं रोड बनाने में। जहाँ रोड टूटा नहीं वहाँ बनाना शुरू कर दिया। हाँ, कई गवर्नमेंट कैसे भी लिखनी है जहाँ पे रोड बनते बनते कई साल लग जाते हैं। इतने रोड को कवर करते हैं यहाँ से यहाँ तक और इन्हें यहाँ से चलते हुए इस पूरे रोड को कवर करना है। ये इसका लोग खोलते हैं और ये स्टडी करते हैं।
बहुत ज़्यादा हीट है यहाँ पे। एक तरह से बोल सकते हैं काली आग दिख नहीं रही, लेकिन जला दे इंसान को। उम्मीद है इन लोगों की जो ये काम कर रहे हैं यहाँ पे, वो भी गर्म के दिनों में गर्म के अंदर हिम्मत है, हिम्मत। ओह माय गॉड, देखिए दोस्तों कैसे नीचे आ रहा है। ट्रैफिक भी चल रहा है, रोड भी बन रहा है। कभी देखिए दोस्तों आपने ऐसी कंस्ट्रक्शन, मैंने अपने लाइफ में फर्स्ट टाइम देखा है। साथ में रोड भी बन रहा है, कंस्ट्रक्शन भी हो रहा है, ट्रैफिक भी चल रहा है और लोग भी बहुत ध्यान से अपना बचाव करके निकलते हुए यहाँ से। दोस्तों ये हमारा स्टेट हाईवे 12 है, जो बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, लेकिन फिर भी बहुत ही समझदारी से लोग यहाँ पे ट्रैफिक को कंट्रोल करते हुए अभी तक, मुझे यहाँ पे तकरीबन 1 घंटे से ऊपर हो चुका है, लेकिन अभी तक यहाँ पे कोई जाम नहीं लगा। दोस्तों कहते हैं ना, अगर समझदारी से काम करो जाम क्यों लगेगा। अगर एक बेवकूफ़ गाड़ी आके बैठ जाए तो उसके चक्कर में जो समझदार लोग हैं वो भी बेवकूफ़ बन जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही समझदारी से लोग काम करते हुए, ये मेन चौक है दोस्तों, और यहाँ से ट्रैफिक उधर से भी आ रहा है, इस साइड से भी आ रहा है और ट्रैफिक इधर से भी आ रहा है। ये देखिए दोस्तों कितनी समझदारी से। अब ये एक लेडीज़ आ गई यहाँ पे, तो उन लेडीज चक्कर में यहाँ पे जाम के चांसेस बढ़ जाएंगे। देखिए दोस्तों कितनी समझदारी से काम करते हुए। जो रोड बना रहे हैं इनकी बहुत समझदारी है, ये भी बहुत प्यार से आराम से ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे एक भी पुलिस वाला नहीं है अभी तक। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं, अभी के लिए इतना ही। होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में मार्क बताइएगा। तब तक के लिए टिल देन